रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आपका अपना डॉक्टर मोहम्मद हनीफ जंजुआ अल हुसैनी आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, आज आपके लिए एक ज़बरदस्त शरबत जो कि खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और गले की खराश के लिए ज़बरदस्त और बेहतरीन है। तो दोस्तों, शरबत की तरफ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो दोस्तों, चलते हैं शरबत की तरफ। तो खांसी और नज़ले ज़ुकाम के लिए शरबत का नाम है ऑर्चर्ड। खांसी, खुशक, नज़ला, ज़ुकाम और गले की खराश के लिए, सीने की जकड़न के लिए, सर्दी की वजह से अक्सर गला ख़राब हो जाए और खांसी आ रही हो तो उसके लिए भी ऑर्चर्ड सिरप ज़बरदस्त और बेहतरीन है। दोस्तों, इसके इस्तेमाल से सीने की खराश, गले की खराश और सीने की जकड़न और खांसी और गले की ख़राबी के लिए ऑर्चर्ड शरबत ज़बरदस्त और बाकमाल है। बड़ों के लिए 2 चम्मच सुबह, 2 दोपहर, 2 रात को इसका इस्तेमाल करना है और बच्चों के लिए 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम इसका इस्तेमाल करें। ये शरबत खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, सीने की रुकावट और गले की ख़राबी के लिए ज़बरदस्त और बेहतरीन है ऑर्चर्ड शरबत। तो दोस्तों, मसला रहा इसकी कीमत का, तो इसकी कीमत है 215 रुपये। ये शरबत आपको हर मेडिकल स्टोर पर मिल सकता है। इसका इस्तेमाल करें और दुआओं में याद रखें। आपका अपना डॉक्टर मोहम्मद हनीफ जंजुआ अल हुसैनी।